Hey friends, welcome to my channel. I am Madhurima Sharma and today we will discuss theories of mass communication. Already in theory of mass communication, already we have discussed normative theory, mass society theories, social scientific approach theories, theories of media, culture and society, and today we will discuss active audience theory. So, active audience theory. This theory or these theories focus on effect of media on the audience, and as a new perspective emerged, not only was the media regarded as having limited effect, attention was being drawn to what people do with media. Now it's upon the media ki how it upon the people how or what it will do to media. So the active audience or the audience centered theory explain or focus on what people do with the media as opposed to the source dominated theory which focus on the effect of media on people. Now it is the effect on the media from the people. So first is uses and gratification theory. So it is propounded by Blumer and Katz in 1974. It explains how people use media to fulfill their needs. Gratification of need is most important role in media for human. People get knowledge, interaction, relaxation, awareness, escape and entertainment through media, which they use for interpersonal communication as well. So people jo hai wo need gratify karte from the media. Obviously for information, for education, for entertainment, relaxation, music ke through, television dekhkar, a comedy show dekhkar, we feel happy. Like this, they gratify their needs. Jaisa need hai, waisa wo media use karte hain. In this article, the uses of media communication, current perspective on gratification research focus its attention on media users' role. Now, what is the role of media users for the media? It focuses on how to which people put media and gratification they seek from that use. And the human need and gratification can be divided into 5 broad categories. They are affective, cognitive, social, personal and attention. So these 5 types of needs जो ऑडियंस है दे ग्रेटिफाई फ्रॉम द मीडिया. जैसे कि कॉग्निटिव नीड हो गया, लाइक देयर अंडरस्टैंडिंग, लाइक सोशल प्रॉब्लम, सॉल्व प्रॉब्लम एंड डिजायर टू नो. तो जो क्यूरियोसिटी है पीपल की, तो दे यूज मीडिया फॉर दैट. उसी तरह से इफेक्टिव हो गया, लाइक सोशल इमोशनल नीड. फिर सोशल नीड हो गया, तो हमें सोसाइटी में रहना है तो हमें वैसा भी ये सब चीज़ें भी हमें चाहिए. लाइक पर्सनल नीड, मुझे रिलैक्सेशन चाहिए, टेंशन हो रहा है तो चलो कुछ देख लेते हैं, लेट्स यूज़ सोशल मीडिया फॉर दैट. कोई भी किसी भी तरह की नीड जो है वो थ्रू मीडिया जो है ह्यूमंस और द ऑडियंस वो ग्रेटिफाई कर लेते हैं. नेक्स्ट इज रिसेप्शन स्टडीज, डिकोडिंग एंड सेंस मेकिंग. सो रिसेप्शन थ्योरी है या रिसेप्शन स्टडी है, इट इज़ डेवलप्ड बाय स्टुअर्ट हॉल इन 1980. And this assert that media texts are encoded and decoded. So encoded by the source and decoded by the receiver or the audience. So the producer encode the message and value into their media, which are then decoded by the audience. So it depends on the audience ki how he or she will decode the media message. So however, different audience member will decode the media in different way, possibly not in the way the producer originally intended. ज़रूरी नहीं ना कि source जिस intention से media message encode किया था, same intention से the audience will decode. It is not necessary. So it focus on how various type of audience member make sense of specific form of content. क्योंकि हर एक individual अलग है, उनके perspective level भी different होंगे. And Stuart Hall said that audience member adopt one of the following 3 position when they decode the text. तो जो भी audience है वो इस type से read करेंगे message को और decode करेंगे. First is dominant or preferred reading. Dominant or preferred reading मतलब जहाँ पे how the producer wants the audience to view the media text. यहाँ पे जो source है they dominate. So it is dominant or preferred reading. So audience member will take this position if the message are clear and if the audience member is same age, culture. तो जो intention के साथ उन्होंने message encode किया था, अगर same to same
जो हमारे ऑडियंस है वो परसीव करते हैं और समझते हैं, बिकॉज उन्होंने बहुत अच्छे से इनकोड किया था और डिकोडिंग बहुत ईजी हो गया. सो इट इज़ डोमिनेंट रीडिंग, जहाँ पे प्रोड्यूसर जो है ऑफ द मीडिया मैसेज दे विल डोमिनेट. एंड इफ द ऑडियंस मेंबर इज सेम एज कल्चर, जो अगर सेम एज कल्चर के हैं तो, सो इट इज़ एन ईजी टू फॉलो नैरेटिव एंड इफ इट डील्स विद थीम दे आर रेलेवेंट टू ऑडियंस. तो यहाँ पे परसेप्शन पे डिपेंड करता है ऑडियंस के, अगर वो मैच करता है उस लेवल को तो. ऑपोजिशनल रीडिंग, व्हेन द ऑडियंस रिजेक्ट द प्रेफर्ड रीडिंग एंड क्रिएट देयर ओन मीनिंग ऑफ द टेक्स्ट. यहाँ पे ऑडियंस जो है वो पूरी तरह से रिजेक्ट करता है जो भी इनकोड हुआ है. दिस कैन हैपन इफ द मीडिया कंटेन कॉन्ट्रोवर्सियल थीम दैट द ऑडियंस मेंबर डिसअग्री विद. इट कैन ऑल्सो अराइज वेन मीडिया हैज़ अ कॉम्प्लेक्स नैरेटिव स्ट्रक्चर परहैप्स नॉट डीलिंग विद अ थीम इन अ मॉडर्न सोसाइटी. सो द ऑपोजिशनल रीडिंग कैन ऑल्सो अकर इफ द ऑडियंस मेंबर हैज़ डिफरेंट बिलीफ और इन अ डिफरेंट एज और अ कल्चर. तो यहाँ पे परसेप्शन लेवल इज डिफरेंट, सो वो उसको अपोज करेंगे. नेक्स्ट इज नेगोशिएटेड रीडिंग. नेगोशिएटेड रीडिंग इज अ कॉम्प्रोमाइज बिटवीन द डोमिनेंट और प्रेफर्ड रीडिंग एंड द ऑपोजिशनल रीडिंग. तो यहाँ पे दोनों कॉम्प्रोमाइज करते हैं. अ कॉम्प्रोमाइज बिटवीन डोमिनेंट एंड ऑपोजिशनल रीडिंग वेयर द ऑडियंस एक्सेप्ट अ पार्ट ऑफ द प्रोड्यूसर व्यू बट हैज देयर ओन व्यूज ऑन अ पार्ट. वेल दिस कैन अकर इफ देयर इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ सम ऑफ द अबव, लाइक ऑडियंस एग्जाम्पल ऑडियंस मेंबर लाइक्स द मीडिया is of the same age as you and understands some of the message but narrative is complex and inhibits full understanding. तो 50-50 kind of thing कि कुछ उन्होंने accept किया और कुछ उन्होंने reject किया audience member. These are the factors, ये सब factors हैं ये तीनों readings के लिए. Age, belief, culture, gender, life experience, मूड एट दैट टाइम ऑफ व्यूइंग, ये भी डिपेंड करता है कि आप उस टाइम पे क्या देख रहे हो, वो आपके मूड को मैच कर रहा है कि नहीं. सो इन अदर वर्ड, द पीपल आर एक्सपोज टू पावरफुल और परवेसिव मीडिया मैसेज, द इंडिविजुअल वेज ऑफ डिकोडिंग सच मैसेज डू नॉट ऑलवेज अलाउ देम टू इन्फ्लुएंस्ड. सो दिस इज रिसेप्शन स्टडी, डिकोडिंग एंड सेंस मेकिंग. ओके, द नेक्स्ट इज नेक्स्ट थ्योरी इज मीडिया वायलेंस चिल्ड्रन एंड इफेक्ट. ये स्पेशली चिल्ड्रन के लिए है, जो चिल्ड्रन पर रिसर्च हुआ था कि हाउ चिल्ड्रन आर अफेक्टेड टू द मीडिया. सो फर्स्ट इज कैथारसिस थ्योरी और सब्लिमेशन थ्योरी. इट इज गिवन बाय सिगमंड फ्रॉयड. कैथारसिस थ्योरी स्टेट दैट व्यूइंग वायलेंस इज सफिशिएंट टू पर्स और एटलीस्ट सेटिस्फाई अ पर्सन एग्रेसिव ड्राइव एंड देयरफॉर रिड्यूस द लाइक्लीहुड ऑफ एग्रेसिव बिहेवियर. इन अदर वर्ड, व्यूइंग मीडिएटेड एग्रेशन रिड्यूसेस पीपल्स नेचुरल एग्रेसिव ड्राइव. तो इन लाइक फॉर एग्जाम्पल प्लेइंग द पियानो मे गिव यू रिलैक्सेशन. तो अगर आप वायलेंस बहुत ज़्यादा देखते हो तो इट विल रिलीज सम एग्रेसिवनेस फ्रॉम यू. नेक्स्ट इज एग्रेसिव क्यू थ्योरी. इट बिलीव दैट पीपल सी मीडिएटेड वायलेंस सो हायर लेवल ऑफ सब्सिक्वेंट एग्रेशन. तो अगर आप ज़्यादा वायलेंस देखते हो तो इट विल इंक्रीज, तो वायलेंस लेवल इंक्रीज करेगा. एंड द एक्सपोजर टू मास मीडिएटेड एग्रेशन इंक्रीजेज पीपल्स लेवल ऑफ इमोशनल एंड साइकोलॉजिकल स्टिमुलेशन विच कैन इन टर्न लेड टू एग्रेसिव बिहेवियर. इट ऑल्सो अज्यूम दैट पर्सन रिस्पॉन्स टू एग्रेसिव क्यूज डिपेंड ऑन वॉट एवर ही इज एक्सपीरियंसिंग फ्रस्ट्रेशन एट दैट टाइम ऑफ एक्सपोजर टू मास मीडिएटेड वायलेंस. इट ऑल्सो डिपेंड्स ऑन वेदर द वायलेंस इज प्रेजेंटेड एज जस्टिफाइड और नॉट. And that means if violence is presented in as unjustified, it can inhibit the actual expression of aggression through the sense of guilt. तो ये होता है अगर आप aggression देखते हो तो और ज़्यादा aggressive होते हो. और अगर आपको लगता है कि aggression देखने से ये problem हो सकती है तो आप में वो aggression कम हो जाता है. ठीक है. Next is social learning or social cognitive theory. तो सोशल लर्निंग थ्योरी इनकम्पास बोथ आइडेंटिफिकेशन एंड इमिटेशन ऑफ हाउ पीपल एक्सप्लेन हाउ पीपल लर्न थ्रू ऑब्जर्वेशन और अदर इन देयर एनवायरनमेंट. एंड आइडेंटिफिकेशन इज अ फॉर्म ऑफ इमिटेशन इन विच कॉपिंग अ मॉडल जनरलाइज बियॉन्ड स्पेसिफिक एक्ट स्प्रिंग फ्रॉम वॉन्टिंग टू बी एंड ट्राइंग टू बी लाइक मॉडल विद रिस्पेक्ट टू सम ब्रॉडर क्वालिटी. तो पीपल एक्चुअली इमिटेट, जो वो देखते हैं उनके जो फेवरेट स्टार है उसको वो पूरी तरह से
इमिटेट करते हैं, तो यू विल लर्न फ्रॉम दैट कैरेक्टर. द शक्तिमान फॉर एग्जाम्पल, तो बहुत सारी स्टोरीज आई थी कैसे ये हार्मफुल था फॉर द चिल्ड्रन. वैसे ही बहुत सारे सुपर हीरोज को हम लोग कॉपी करते हैं. सो इट इन्वॉल्व्स अ टेंडेंसी स्पेशली बाय चिल्ड्रन टू आइडेंटिफाई विद एडमायर्ड एग्रेसिव हीरोज एंड कॉपी देयर बिहेवियर वेन एवर अ रेलिवेंट सिचुएशन अराइजेस. सो इमिटेशन जो होता है वो डायरेक्ट होता है मैकेनिकल, इट्स अ डायरेक्ट मैकेनिकल रिप्रोडक्शन ऑफ बिहेवियर. एंड दिस थ्योरी अज्यूम्स दैट पीपल स्पेशली चिल्ड्रन टेंड टू लर्न एग्रेशन फ्रॉम मास मीडिया टू मॉडल देयर बिहेवियर आफ्टर द वन डिस्प्लेड. व्हेन पीपल ऑब्जर्व मीडिया वायलेंस दे लर्न एंड इमिटेट वॉट इज सीन. द पॉसिबिलिटी ऑफ एक्चुअलाइजिंग वॉट इज सीन इज एनहांस बाय द सब्जेक्ट एक्सपेक्ट टू बी रिवॉर्डेड फॉर सच बिहेवियर. में दिखाया जाता है कि वो सुपर हीरो है, लाइक पुलिस ऑफिसर का एक बहुत अच्छा रोल दिखाया गया तो वो अवॉर्ड किया गया, सुपर हीरो भी वैसे ही एग्जाम्पल है. एंड द सेकेंड इज दिस इज क्लोजली सिमिलैरिटी बिटवीन द ड्रामेटाइज वायलेंस एंड द रियल लाइफ सिचुएशन सब्जेक्ट सब्सिक्वेंटली इनकाउंटर्ड. तो ये था सोशल लर्निंग थ्योरी. नेक्स्ट इज री इन्फोर्समेंट थ्योरी. सो इन अ री इन्फोर्समेंट थ्योरी इट स्टेट्स दैट मीडिया मास मीडिएटेड वायलेंस सिंपली री इन्फोर्सेज द एग्जिस्टिंग एग्रेसिव इंक्लिनेशन दैट पीपल ब्रिंग टू मीडिया एक्सपोजर. तो ऑब्वियसली आपके अंदर वो फियर है, तो आपने कोई हॉरर स्टोरी देखी तो वो अपने आप से री इन्फोर्स हो गया क्योंकि ऑलरेडी था वो चीज. इट इज़ नॉट द मीडिया मेक पीपल टू बी वायलेंट बट दे सिंपली री इन्फोर्स पीपल एग्जिस्टिंग एग्रेसिव एटीट्यूड एंड बिहेवियर. तो ऑलरेडी वायलेंस है और आपने मीडिया में देखा और ज़्यादा वायलेंस, तो वो पूरी तरह से री इन्फोर्स हो गया पूरी तरह. तो तभी आप ऐसा बिहेव करने लगे. तो इस तरह से मीडिया विल इफेक्ट द ऑडियंस. नेक्स्ट इज लिंकेज थ्योरी. सो दिस थ्योरी स्टेट्स दैट Children tend to perceive a link between mass-mediated fantasy and concrete reality. Thus, they assume a link between two. This tend to guide their behavior in situation encouraging or stimulating behavior. So, linkage theory states that.